नमस्कार आपल्या मिस्टर अक्षय जगताप न्यूज चॅनलमध्ये सर्वांचे हार्दिक स्वागत का आज पंधरा ऑगस्ट आपल्या भारताचे आपल्या भारताचे पंतप्रधान श्री नरेंद्र मोदी यांनी आज जे भाषण केले आहे लाल किल्ल्यावरून बदल मी तुम्हारा माहिती सांगत है आज यानी पंद्रह अगस्त दो हज़ार पच्चीस को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भारत की १९वीं स्वतंत्रता दिवस के बारे में मौके पर लाल किले से एक ऐतिहासिक भाषण दिया नीचे उसके मुख्य बिंदु और घोषणाएँ संक्षिप्त रूप में है भाषण की प्रमुख घोषणा और विषय आत्मनिर्भर भारत की मजबूत पहल आत्मनिर्भर भारत की मजबूत पहल क्या है प्रधानमंत्री ने एक संदेश और आत्मनिर्भर भारत की स्पष्ट दृष्टि देश की जिसमें विशेष रूप से सेमी और आत्मरक्षा क्षेत्रों पर जोर रहा है उन्होंने घोषणा की कि वर्ष के अंत तक मेड इन इंडिया सेमी कंडक्टर मार्केट में उपलब्ध होंगे बहुत अच्छा योगदान और आत्मनिर्भर भारत की अभियान के तहत देश का लक्ष्य भारत को अपने दम पर दुनिया की बड़ी सही से, सैन्य ताकत बनाने का है भारत में आधुनिक सैन्य इंडस्ट्री के विकास का है दूसरा यह है कि रक्षा क्षेत्र में स्वावलंबन रक्षा क्षेत्र के रक्षा क्षेत्र में स्वावलंबन सु, सुदर्शन चक्र सुदर्शन चक्र नाम नामक रक्षा प्रणाली की शुरुआत की गई जिसका मकसद देश की सुरक्षा और प्रभावी बनाना है साथ ही वैज्ञानिकों और इंजीनियरों को भारत में फाइटर जेट इंजन विकसित करने की चुनौती दी गई है जिससे रक्षा आयात घटाया जा सकता है बहुत अच्छा काम है ये भी रक्षा क्षेत्र और जो हम बाहर देश जे बाहर देश जो मंगवाते हैं जो भी उसको रोक लगेगी इसी से देश का फायदा भी होगा तीसरा है आर्थिक सुधार और कर व्यवस्था में बदलाव भारतीय अर्थव्यवस्था में अक्टूबर से सरल और प्रभा लाभप्रद जीएसटी सुधार लागू करने का ऐलान किया गया है जिसे दिवाली उपहार बताया गया है इसके अतिरिक्त नेफ जनरेशन आर्थिक सुधारों के लिए एक विशेष टास्क और फोर्स करने की घोषणा हुई है जिसका उद्देश्य दीर्घकालीन विकसित भारत 2047 की और मार्गदर्शन करना है ये भी बहुत अच्छा है देख लेते हैं क्या होता है और चौथा युवा रोजगार हेतु नई योजना प्रधानमंत्री रोजगार योजना में से वो भी आ गया है नया सामने प्रधानमंत्री विकसित भारत रोजगार योजना पी एम डॉट फी बी आर वाई शुरू की गई जिसके तहत पहले रोजगार प्राप्त करने वाले युवाओं को पंद्रह हज़ार की वित्तीय सहायता मिलेगी ये भी अच्छा है देख लेते हैं युवाओं के लिए बड़ा प, म, ब, ब, बड़ा कदम उठाया है सरकार ने देख लेते हैं क्या होता है राष्ट्रीय सुरक्षा और विदेश नीति राष्ट्रीय सुरक्षा का क्या है भारत के विदेश नीति 2025 प्राथमिकता और चुनौतियां इस पर काम किया है भारत सरकार ने पाकिस्तान को चेतावनी देते हुए कहा कि भविष्य में हमला हुआ तो भारत जवाबी कार्रवाई करेगा साथ ही आतंकवादियों को आतंकवादियों को और उनके जुड़े लोगों में से कोई भेदभाव नहीं करेगा उन्होंने इन इंडस जल संधि को सॉरी इन्होंने इंडस जल सदियों को अन्यायपूर्व बताते हुए विरोध जताया और स्पष्ट किया कि रक्त और पानी सात बहने बहेंगे नहीं इस पर आगे नित पर पुनर्विचार संभव है देख लेते ये भी बहुत बढ़िया वो तो जो हमले हो रहे हैं उसके पर डिपेंड है और सिक्स बताते हैं अभी सस्ती और प्रभावी स्वास्थ्य सेवाएँ और स्वास्थ्य के लिए भी काम का काम काज शुरू कर दिया है सरकार ने अभी आ, क्या बोलते हैं उस पर मोदी सरकार दाम कम दाम ज़्यादा नाम मूल मंत्र देते हुए सस्ती लेकिन प्रभावी दवाओं और स्वास्थ्य सेवाओं पर अनुसंधान एवं विकास को बढ़ाया बढ़ावा देने का आश्वासन दिया है इसी तरह पंत प्रधान नरेंद्र मोदी जी ने जो भाषण किया है पंद्रह अगस्त के अवसर पर और उस भाषण का स्वरूप और अन्य ध्यान देते हुए ऐसा लगता है कि उन्होंने नया भारत और विकसित भारत दो हज़ार की अवधारणा दोहराई और युवा शक्ति से बड़े सपने देखने और उन्हें साकार करने में उनकी भागीदारी की और अपील भी की है उन्होंने